हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल फार्मेसी ए टू जेड में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कफ यानी खांसी के बारे में। वीडियो में हम जानेंगे खांसी के प्रकार और जो मार्केट में जो कफ सिरप दी जाती है उनके बारे में हम जानेंगे कि फ्रेंड्स कौन सी जो कफ सिरप है वो कौन सी खांसी में दी जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो खांसी होती है वो मोस्टली जो देखी जाती है वो दो प्रकार की होती है, जिसके अंदर आपको ड्राई कफ यानी सूखी खांसी देखने को मिलती है और वेट कफ यानी बलगम वाली खांसी आपको देखने को मिलती है। तो फ्रेंड्स, जो सूखी खांसी होती है तो फ्रेंड्स उसके अंदर जो क्या होता है, आपके जो गले में एलर्जी हो जाती है या फिर आपके गले या लंग्स में सूखापन हो जाता है, तो उस वजह से आपको जो है सूखी खांसी आना स्टार्ट हो जाती है। या फ्रेंड जो लोग स्मोकिंग करते हैं, धूम्रपान करते हैं, तो उनको जो है सूखी खांसी बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल जाती है। या फिर जो आपका जो लंग्स है और जो आपका जो गला है, गले के अंदर जो नलियाँ होती है उनके अंदर जो है इन्फ्लामेशन आ जाती है यानी स्वेलिंग आ जाती है किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फिर वायरल इन्फेक्शन के कारण। तो फ्रेंड्स, जो सूखी खांसी के साथ साथ आपको जो है अगर नाक से पानी बह रहा हो, आपकी जो आँखें हैं वो भी रेड सी हो गई हो, जलन हो रही हो, गले में भी खराश हो, तो इन सभी समस्याओं को जो ठीक करने के लिए जो मार्केट में ड्राई कफ सिरप आती है, तो फ्रेंड्स उसके अंदर जो कंपोजिशन आपको देखने को मिलता है वो आता है डेक्स्ट्रामेथोर्फेन, क्लोरफेनेरामीन और फिनाइल एफ्रीन। तो फ्रेंड्स, ये सूखी खांसी के साथ साथ आपके जो आँखों में जो जलन वगैरह होती है, नाक में जो पानी वगैरह गिरता है, छींकें आती है, उसको भी ठीक करने के लिए ये आपको जो कम्बिनेशन है मार्केट में जो है देखने को मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, जो सूखी खांसी को जो पहचानने का जो तरीका है वो आपको कोई भी आप जो है ड्राई सिरप देख लेना, उसके अंदर आपको डेक्स्ट्रामेथोर्फेन आपको मिलेगा। और जो लगभग मोस्टली जो ब्रांड नेम भी आते हैं वो भी फ्रेंड्स जो है उनके जो एंड में आप देखोगे जो है डी लगा हुआ, डी या DX आपको लगा हुआ मिलेगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एस्कोरिल D+। अगर आप इसका इंग्रेडिएंट भी देखोगे तो इसके अंदर आपको डेक्स्ट्रामेथोर्फेन, क्लोरफेनेरामीन और फिनाइल एफ्रीन ये आपको देखने को मिलेगा। अस्ताकाइन DX है, टस्क्यू DX है, एस्तालिन DX है, ZX है, या इनके अलावा हो सकता है कोई और ब्रांड नेम आपको देखने को मिल जाए। तो फ्रेंड्स, ये था जो है सूखी खांसी के बारे में। तो फ्रेंड्स, सूखी खांसी में जो हम सिरप लेते हैं, बात करें उसकी डोज की, तो फ्रेंड्स एक एवरेज एडल्ट जो डोज दी जाती है वो 5 ml से लेकर 10 ml तक जो है दिन में 2 या 3 बार आवश्यकता के अनुसार जो है डॉक्टर द्वारा दी जाती है। तो फ्रेंड्स, बात करें अब वेट कफ के बारे में यानी जो बलगम वाली खांसी होती है उसके बारे में। तो फ्रेंड्स, बलगम वाली खांसी में ज़्यादातर जो है आपका जो चेस्ट होता है उसमें ऐसे जमाव सा लगा हुआ, ऐसे लगता है कि बलगम जो है जम रहा हो। आपके जो सांस की जो नलियाँ होती है उनमें जो है स्वेलिंग आ जाती है और वहाँ भी जो है बलगम जम जाता है। और फ्रेंड्स, ये ज़्यादातर जो है कॉमन कोल्ड और फ्लू होता है, फ्लू वायरल होता है, उसके साथ जो है आपको बलगम वाली खांसी देखने को मिलेगी। बात करते हैं जो बलगम वाली जो खांसी जो सिरप आती है, इनके अंदर जो कंपोजिशन जो इंग्रेडिएंट होता है तो वो क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इनके अंदर जो सिरप आती है उनमें एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइट्स जो एजेंट है वो देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं कौन कौन से एजेंट हमें देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर जो है जो इंग्रेडिएंट आते हैं, जो हमारी जो बलगम होता है उसे ये पतला करते हैं, उनको जो है तोड़ने का काम जो है ये करते हैं, जिससे जो हमारा चेस्ट में जो बलगम जमा हुआ है वो आसानी से बाहर निकल जाए। तो बात करते हैं उन इंग्रेडिएंट की, तो उसके अंदर जो एम्ब्रोक्सोल आपको देखने को मिलेगा, सोडियम सिट्रेट, ब्रोमहेक्सिन, अमोनियम सिट्रेट, गुआफेंसिन। तो ये कुछ एजेंट है जो आपकी जो बलगम वाली खांसी है उसमें जो है प्रयोग में लाए जाते हैं जब आपको बहुत ज़्यादा कफ हो रहा हो और उस कफ को बाहर निकालने के लिए
जो है ये इंग्रेडिएंट दिया जाता है। और फ्रेंड्स कभी कभार जो आपको क्या होता है, जो जो आपके जो सांस वाली नली हो जाती है वो उनमें स्वेलिंग बहुत ज़्यादा आ जाती है, वो ब्लॉक सी हो जाती है। और फ्रेंड्स आपके जो जो बलगम रहता है वो आता नहीं है बाहर, जमा हुआ रहता है। तो उस बलगम को बाहर निकालना और जो सांस वाली जो आपकी जो नली होती है उनको खोलने के लिए जो एजेंट काम में लिए जाते हैं वो आते हैं ब्रोंकियोडिलेटर्स। फ्रेंड्स बात करें इन ब्रोंकियोडिलेटर्स के तो इनमें आपको देखने को मिलेगा सालबुटामोल, लिवोसाल्बुटामोल और टरब्यूटालिन। ये जो आपको है देखने को मिल जाएंगे। फ्रेंड्स बात करते हैं जो ज़्यादातर जो जो बलगम वाली जो सिरप आती है उनमें जो आपको इंग्रेडिएंट देखने को मिलता है वो है लिवोसाल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सिल और गुआफेंसिन। और फ्रेंड्स अगर बात करें इनकी पहचान की तो ज़्यादातर जो है ये आपको जो ब्रांड नेम है उनके आगे एलएस आपको देखने को मिलेगा। सभी में तो नहीं मिलेगा लेकिन मोस्टली जो जो वेट कफ वाली जो सिरप आती है, जो बलगम वाली जो बलगम की जो खांसी में जो सिरप दी जाती है उनमें जो है मोस्टली आपको ये 3 इंग्रेडिएंट देखने को मिलेगा। और ज़्यादातर जो है उनके ब्रांड नेम के एंड में आपको एलएस देखने को मिलेगा। तो अगर बात करें कुछ एग्जाम्पल की तो जैसे एस्कोरिल एलएस है, तो फ्रेंड्स इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट आता है वो जो है लिवोसाल्बुटामोल और एम्ब्रोक्सोल और गुआफेंसिन, ये तीनों आपको देखने का मिलेगा। एस्टाकाइंड एलएस इसमें भी फ्रेंड्स सेम ही जो है आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, या टेस्क्यू एलएस या मैकबेरी एलएस या ब्रोजोडेक्स, या इनके अलावा कोई और भी आपको जो है ब्रांड नेम देखने को जो है मिल सकता है। फ्रेंड्स कुछ जो सिरप आती है वो जो है ड्राई कफ और वेट कफ यानी सूखी और बलगम वाली खांसी दोनों में ही जो है प्रयोग में लाई जाती है। तो बात करें जो उन सिरप में जो इंग्रेडिएंट जो आपको देखने को मिलता है वो होता है डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफिनेरामाइन और गुआफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड। फ्रेंड्स बात करें इसके ब्रांड नेम की तो ये ग्लिंटस नाम से जो सिरप आती है ये दोनों ही प्रकार की जो खांसी है उसमें प्रयोग में ली जाती है। तो फ्रेंड्स बात करते हैं आप डोज़ की। तो फ्रेंड्स जो डोज़ दी जाती है, जो एवरेज डोज दी जाती है एक अडल्ट में वो 5 ml से लेके 10 ml तक आपको जो है दी जाती है, दिन में 2 या 3 बार आवश्यकता के अनुसार। फ्रेंड्स बात करें जो ब्रोंकियोडिलेटर्स होते हैं यानी जो सालबुटामोल है, लिवोसाल्बुटामोल है या टरब्यूटालिन है, इनका एक ड्रॉबैक है कि बहुत से पेशेंट में है जब आप इन जो सिरप लेते हो तो उनके अंदर जो ये इंग्रेडिएंट प्रेजेंट होते हैं तो उनमें एक समस्या आपको देखने को मिल सकती है कि जो उनकी जो हार्ट रेट है वो बढ़ जाती है, पसीना आ जाता है और कंपकपी सी शरीर में कंपकपी सी हो जाती है। तो फ्रेंड्स इस कंडीशन में आप घबराए नहीं, आप फैन के नीचे आराम कीजिए और कुछ देर बाद ये समस्या ठीक हो जाएगी। और अगर ऐसी समस्या आपको देखने को मिलती है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह लें और उसके बाद ही जो है ये जो कफ सिरप है इनका आप इस्तेमाल करें। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।